हाय दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंट में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले कॉन्ट्रैक्टर के बारे में। दोस्तों कॉन्ट्रैक्टर में आपने कई बार देखा होगा कि नॉइज आती है। दोस्तों कॉन्ट्रैक्टर में नॉइज या हमिंग की आवाज आती है। दोस्तों इसको कैसे सही करोगे दोस्तों। तो आज की वीडियो में बात करने वाले जो कॉन्ट्रैक्टर को हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों, तो हमें एक हमिंग की आवाज़ सुनाई देती है। दोस्तों इस हमिंग की आवाज़ क्यों आती है दोस्तों, क्या रीज़न हो सकता है। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा कॉन्ट्रैक्टर में जो हमिंग की आवाज़ आ रही है वो किस कारण से आती है। दोस्तों इसके 4 रीज़न हो सकते हैं दोस्तों। फर्स्ट रीज़न है हमारा कोयल में प्रॉपर सप्लाई नहीं मिलना दोस्तों। दूसरा जो इसका रीजन है वो कॉन्टैक्ट टाइटनेस प्रॉपर नहीं होना दोस्तों। तीसरा जो रीजन है उसका कोयल भी खराब हो सकती है दोस्तों। हमारी कोयल को हमें चेक करना रहता है, कोयल का रेजिस्टेंस चेक करना रहता है दोस्तों। और जो चौथा रीजन रहता है मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट को प्रॉपर क्लीनिंग नहीं होने की वजह से या कार्बन आ जाने की वजह से भी होता है दोस्तों। जैसा कि मैंने बताया, मैंने 4 पॉइंट बताए थे। कोयल में प्रॉपर वोल्टेज नहीं आना दोस्तों। कोयल जो हमारा आपको पता है दोस्तों, कोयल हमारा जब यहाँ दो टर्मिनल रहते हैं A1 और A2 दोस्तों, A1 और A2, इसमें हम कोयल सप्लाई देते हैं 230 वोल्ट AC या 24 वोल्ट DC दोस्तों, 24 वोल्ट DC। और इसमें क्या होगा दोस्तों, अगर प्रॉपर वोल्टेज नहीं आएगा तो भी हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर है हमिंग का जो नॉइस है वो आवाज़ क्रिएट करता है दोस्तों। हमें वोल्टेज चेक करना है मल्टीमीटर से सबसे पहले कि जो हमारे जो हम इसको कोयल को जो प्रॉपर वोल्टेज दे रहे हैं वो प्रॉपर है नहीं, मतलब 200 वोल्टेज से लगभग ऊपर ही होना चाहिए दोस्तों। अगर 200 वोल्टेज से कम होगा तो ये हमिंग की आवाज़ सुनाई देगी आपको। दूसरा जो रीज़न है वो कॉन्टैक्ट टाइटनेस। अगर आपने जो A1 और A2 में आपने जो कोयल सप्लाई दिया है दोस्तों, पावर सप्लाई दिया है जो कोयल का, वो कनेक्शन प्रॉपर टाइटनेस नहीं होगा। अगर लूज होगा तो अभी आपकी आवाज़ सुनाई देगी दोस्तों, नॉइस की दोस्तों। तीसरा जो कोयल कोयल अगर आपकी खराब होगी तो भी आपको आवाज़ सुनाई देगी। कोयल को कैसे चेक करोगे दोस्तों, कोयल को चेक करना है दोस्तों, आपको एक मल्टीमीटर लेना है। ये हमने कोई मल्टीमीटर लिया दोस्तों। ये मल्टीमीटर की 2 लीड रहती है, आपको पता है दोस्तों। 2 लीड हमने निकालेंगे और जो हमारे जो कोयल है दोस्तों, जो भी कोयल है उस कोयल का एक भाग लगाएंगे इधर और एक भाग इधर। और हमें रेजिस्टेंस चेक करना है दोस्तों, करना मल्टीमीटर से रेजिस्टेंस चेक करना है दोस्तों। रेजिस्टेंस चेक करेंगे तो दोस्तों रेजिस्टेंस चेक करने की एक फिक्स वैल्यू आएगी, जैसे कि 350 ओम से 1 किलो ओम से जो भी है रेजिस्टेंस। तो आपका जब भी आप रेजिस्टेंस चेक करो तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना कि जब भी रेजिस्टेंस चेक करें तो आपको जो रेजिस्टेंस आना चाहिए वो फिक्स आना चाहिए दोस्तों। फिक्स फिक्स आना चाहिए, मतलब फिक्स है कि इसमें वेरिएशन नहीं होना चाहिए दोस्तों। वेरिएशन वेरिएशन नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि थोड़ी देर 300 आ गया, फिर आ गया 200 आ गया, फिर 500 आ गया, ऐसे आएगा तो आपकी कोयल खराब है दोस्तों। इसलिए प्रॉपर कोयल को पहले हमें रेजिस्टेंस चेक कर लेना चाहिए। जो भी मतलब इसकी वैल्यू आए रेजिस्टेंस की वो एक फिक्स आए, वेरिएशन इसमें नहीं आए दोस्तों। तीसरा हम बात करेंगे कॉन्टैक्ट, मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट। इसमें 2 प्रकार के कॉन्टैक्ट रहते हैं दोस्तों, एक मूविंग और फिक्स। फिक्स कॉन्टैक्ट रहेंगे और मूविंग, जो कोयल में मैग्नेटिक फील्ड बनेगी तो वो अपनी ओर आकर्षित करेगी और यहाँ से जब भी हम पावर सप्लाई देंगे ये हमारा फिक्स कॉन्टैक्ट से जाके टच हो जाएगी। जब भी तो आपने देखा होगा कई बार मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट के बीच में कार्बन आ जाता है। कार्बन आने की वजह से ये फिक्स प्रॉपर फिक्स नहीं हो पाते, इसकी वजह से भी हमें हमिंग की आवाज़ सुनाई देती है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं इसके पार्ट्स के अंदर के बारे में दोस्तों। इसके अंदर कैसे कैसे पार्ट्स रहते हैं, कैसे मूविंग कोयल और फिक्स कॉन्टैक्ट रहते हैं दोस्तों, इसके अंदर के पार्ट्स के बारे में देखेंगे दोस्तों। तो जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हो दोस्तों, ये हमारे पास है फिक्स कॉन्टैक्ट दोस्तों, फिक्स कॉन्टैक्ट। और ये हमारे पास मूविंग कॉन्टैक्ट। 2 टाइप के कॉन्टैक्ट होते हैं, जिससे इसमें फिक्स और मूविंग आयरन भी रहता है। फिक्स्ड आयरन और मूविंग आयरन। ये हमारे पास कोयल है दोस्तों। कोयल का हमें रेजिस्टेंस चेक करना रहता है, प्रॉपर रेजिस्टेंस इसका रेजिस्टेंस आना चाहिए दोस्तों, एक फिक्स रेजिस्टेंस से आना चाहिए, वेरिएशन नहीं होना चाहिए। जब भी आप कॉन्ट्रैक्टर को खोलोगे अंदर से तो आपको एक यहाँ पर ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हो। अब ये प्रॉपर क्लीनिंग करना पड़ेगा दोस्तों। जब भी प्रॉपर क्लीनिंग करोगे तो ही आपका हमिंग, अगर आवाज़ आ रही है कॉन्ट्रैक्टर में तो इसको सही कर सकते हैं दोस्तों। प्रॉपर क्लीनिंग नहीं होगा तो ये आवाज़ आएगी दोस्तों। अब इसको जो हमारा 0 नंबर है, 0 नंबर पेपर से आपको क्लीनिंग करना है दोस्तों प्रॉपर। ये इसे जैसे ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, ऐसे ऐसा नहीं दिखना चाहिए दोस्तों। जब भी कॉन्ट्रैक्टर में नॉइज आती है तो आपको सबसे पहले ये 4 बातें ध्यान रखनी चाहिए कि प्रॉपर इसका वोल्टेज मिल रहा है नहीं मिल रहा है, कोयल चेक करना है दोस्तों। तीसरा इसका प्रॉपर जो कनेक्शन रहते हैं उससे भी टाइटनेस है या नहीं। इसके बाद ये हमारी जो आयरन कोर
फिक्स और मूविंग कॉन्टैक्ट है, ये सब प्रॉपर क्लीनिंग है कि नहीं, इसको खोल के अंदर से क्लीनिंग करना है दोस्तों। तो हमारी जो भी हम नॉइस को सही कर सकते हैं दोस्तों। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।